माला जी, आप कहां पर हैं? आपका फोन बज रहा है। फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। आप जहां कहीं भी हो, जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। माला जी, प्लीज पिक अप द कॉल। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे।